નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ છે મિત્રો આજના અંદર આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી જેનું પાઠ બાવીસ મો જેનું નામ છે વિરોકા કેસા વસંત આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિઓ સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન ઓન કરો જેથી તમારા આગળના નવા વિડિઓ પણ આપને મળી રહે તેમજ વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડી એકતી 12 ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલ માં ઇન્સ્ટોલ કરો જેવું આપ શરૂ કરશો એટલે આ प्रकारे જોવા મળશે જેમાં બધા ધોરણની અંદર ધોરણ બતાવશે ધોરણ પસંદ કરશો વિષય બતાવશે विषय पसंद करसो એટલે પાઠ બતાવશે જેમ આ વિડિયો ઉપર ક્લિક કરશો તો વિડિયો જોઈ શકશો અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને પીડીએફ જોવા મળશે તાસા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો જે एकदम फ्री છે મિત્રો તો ચાલો મિત્રો હવે શરૂ કરીએ પાઠ 22 वीरो का कैसा हो वसंत प्रश्न एक एक, -एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला बार-बार कौन गरजता है तो बार-बार समुद्र गरजता है दूसरा प्रश्न प्रकृति के तत्व क्या पूछ रहे हैं उत्तर प्रकृति के तत्व पूछ रहे हैं कि वीरों का वसंत कैसा होना चाहिए दूसरा तीसरा प्रश्न वसुधा में क्या परिवर्तन आया तो वसुधा रूपी वधु का अंग अंग पुलकित हुआ है चौथा कवयित्री कुरुक्षेत्र से क्या कहते हैं तो कवि कुरुक्षेत्र से कहते हैं कि तुम जागकर देशवासियों को अपने अनंत अनुभवों के बारे में बताओ पांचवा कवयित्री की कलम की क्या विशेषता है तो कवि की कलम की यह विवस्थता है कि वीरों का वसंत कैसा हो यह कुछ खुलकर लिखने की उसे अनुमति नहीं है प्रश्न दो निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न वीरों का कैसा है वसंत ऐसा कौन कौन पूछ रहा है उत्तर तो वीरा वीरों का कैसा हो वसंत ऐसा हिमालय पर्वत सागर पूर्व पश्चिम दिशा पृथ्वी और आकाश तथा क्षितिज भी यही प्रश्न पूछ रहे हैं दूसरा प्रश्न कह दे त्याग ऐसा कवियत्री ने क्यों कहा है तो देश के इतिहास में वीरता और पराक्रम दिखाने वाले अनेक सूरवीर हो गए हैं इनसे हम अपनी स्वाधीनता और गौरव की रक्षा के लिए बलिदान देने का पाठ सीखते हैं इसीलिए कवयित्री ने कहदे अतीत अब मौन त्याग ऐसा कहा है तीसरा प्रश्न किन ऐतिहासिक घटनाओं के आधार पर कवयित्री ने वीरो वसंत कैसा हो यह बताया है तो हनुमान द्वारा लंका को जलाना कुरुक्षेत्र में महाभारत युद्ध हल्दी घाटी में राणा प्रताप तथा सम्राट अकबर का युद्ध तानाजी द्वारा सिंहगढ़ विजय यह हमारे इतिहास की बहुत प्रेरक घटनाएं है इन्हीं के आधार पर कवयित्री ने वीरो का वसंत कैसा हो यह बताया है प्रश्न तीन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए पहला प्रश्न वीरो का कैसा हो वसंत इस पंक्ति को अपने शब्दों में कविता के आधार पर समझाइए तो वसंत ऋतु चारों तरफ बिखरे अपने प्राकृतिक सौंदर्य के कारण सबसे सुंदर ऋतु मानी जाती है सुंदर सुगंधित और रंग रंग के फूल भोरों का गुंजन रंग बिरंगी उड़ती और सुहावनी हवा इस ऋतु की विशेषताएं है परंतु यह वीरों का वसंत नहीं है वीरों का वसंत वह है जिसमें स्वतंत्रता और स्वाभिमान के लिए संघर्ष होता है वीरों का वसंत वह है जिसमें अन्याय और अधर्म का नाश करने के लिए सूरवीर हंसते हंसते अपना बलिदान दे देते हैं प्रश्न दो, हल्दी घाटी और सिंहगढ़ से कवि का क्या तात्पर्य है तो मुगल सम्राट अकबर अनेक राजपूत राजाओं को अपने अधीन करना चाहता था परंतु सफल नहीं हुआ महाराणा प्रताप अपनी स्वाधीनता गवाने के लिए तैयार नहीं हुए अंत में हल्दी घाटी के मैदान में अकबर और राणा प्रताप की सेनाओं में भयंकर युद्ध हुआ इसी प्रकार सिंहगढ़ भी मुसलमान शासक के अधीन था उस पर अधिकार करने के लिए शिवाजी महाराज के वीर सरदार तानाजी ने उस पर आक्रमण किया कड़ी टक्कर के बाद सिंहगढ़ हाथ में आ गया पर अद्भुत वीरता दिखाते हुए तानाजी शहीद हो गए कवित्री कहना चाहती है कि हल्दी घाटी और सिंहगढ़ के संघर्ष बताते हैं कि वीरों का वसंत कैसा होना चाहिए प्रश्न तीन है कलम बंदी स्वच्छंद नहीं संदर्भ संदर्भ समझाइए तो वीरों का कैसा हो वसंत यह कविता तब लिखी गई थी जब देश पर अंग्रेजों का शासन था अंग्रेजी सत्ता ने देश में दमन चक्र चला रखा था उस समय अंग्रेजों के अन्याय के विरुद्ध लिखना अपराध माना जाता था ऐसा लिखने वालों को कड़ी सजा दी जाती थी उनकी रचनाएं जब्त कर ली जाती थी उसी संदर्भ में कवयित्री लिखती है कि मेरे लिखने पर पाबंदी है

મળી રહેશે જે એકદમ ફ્રી છે તો આશા રાખો છું અમારી એપ્લિકેશન પણ આપને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું નવા પાઠ સાથે પાઠ ત્રેવીસ ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો